हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और देखिए, मैं आपके सामने आज एक और प्यारा सा हेयर स्टाइल लेकर आई हूँ और ये भी बहुत इजी है बनाना। आप देखिए कैसे मैं बना रही हूँ। पहले ऊपर से हमने टेल कॉम्ब से थोड़े से बाल ऊपर की साइड से, इधर से और उधर दोनों साइड से इसको थोड़ा सा लिए हैं, बीच से बाल को थोड़ा सा अलग किया है और फिर इसको अच्छे से कॉम्ब करना है। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ। ये अच्छे से पहले कॉम्ब करके फिर आपको एक एसेसरीज है जिससे थोड़ा पफ बनता है, हल्का हल्का पफ बनाने के लिए ये मेरे पास एक एसेसरीज है, पफ एसेसरीज है। तो मैंने इसको नीचे की साइड लगा दिया है हेयर में और फिर इसको अच्छे से कॉम्ब करना है। थोड़े से बाल और साइड से ले लेने हैं क्योंकि देखिए अभी वो पफ एसेसरीज थोड़ी दिख रही है, तो आपको थोड़े थोड़े और बाल लेने पड़ेंगे इधर से भी और उधर से भी। दोनों साइड से बालों को ले लीजिए, एकदम नीट तरीके से बनाना है इसको सफाई से। ये देखिए अच्छे से इसको वो करके आपको ऐसे करके ले लेना है और इसको फिर अच्छे से आपको कॉम्ब कर देना है ताकि ये इवन और एकदम नीट लगे। और फिर मेरे पास एक क्लैचर था, बटरफ्लाई वाला क्लैचर, वो मैं यहाँ पे इस ऐसे करके इसको लगा दूँगी। ये देखिए कितना ये ब्यूटीफुल लग रहा है ना क्लैचर लगा के। अब ये उसके बाद थोड़े से जो बाल साइड में और हैं तो उसको मैं ले लूँगी, ज़रा ज़रा से बाल आगे की साइड से, और उसको रोल रोल करके ट्विस्ट करके ऐसे ट्विस्ट करके लाना है और फिर इसी बटरफ्लाई में आपको ऐसी बटरफ्लाई से ही इसको थोड़ा सा वो खोल के बटरफ्लाई को और इसी में फिट कर देना है, इसी में लगा देना है। ये देखिए, और इस साइड से भी थोड़े से बाल जो ये थोड़े बचे हैं आगे की साइड में, फिर इसको भी लेके ट्विस्ट करना है जैसे वो वाला किया था मैंने, बिल्कुल सेम वैसे ही करना है। ट्विस्ट करके फिर आपको इसी बटरफ्लाई में इसको फंसा देना है। देखिए ऐसे करके फ्रेंड्स, ये हेयर स्टाइल बहुत इजी है लेकिन है बहुत ब्यूटीफुल। ये देखिए बटरफ्लाई मेरी कितनी ब्यूटीफुल है और ये कितनी अच्छा लग रहा है ना ये हेयर स्टाइल। उम्मीद है आप लोगों को भी मेरा ये हेयर स्टाइल पसंद आया होगा और इसके लिए प्लीज़ मुझे लाइक सब्सक्राइब और शेयर करिए फ्रेंड्स। और ये देखिए बहुत ईजी है, आप लोग किसी के भी उस पर बना सकते हैं और अपने हेयर्स पर भी बहुत ईजी गोइंग बना सकते हैं। ओके, बाय, गुड नाइट, बाय बाय फ्रेंड्स, बाय।